मेरा नाम जाहिर है और मेरी दुकान जो है ना 5 बाज़ार रतन चंद रोड नज़द न्यू हॉस्पिटल, ठीक। और जो मेरी शॉप है वो एम तारिक एंड जाहिद के नाम से है। ठीक है भाई, आगे तफसील बताइएगा आपके पास कुछ है? ये हमारे पास ये है, पीछे डिगना पैना, ये 25 kg में है। ठीक है, 25 kg में ये तो इसका साइज़ बताइएगा। 25 kg ये है 25 kg 18-28 साइज है। 18-28 साइज। ठीक है। और ये चाइना पैकिंग में है। हाँ जी, चावल में। और ये है 22-37 साइज। हाँ जी, 22-37 साइज़ है ये 22-37 साइज आ गया। और ये आ गया 27-45 साइज आ गया। 27-45 साइज आ गया। 27-45 ये वो वाइट में है, ये सिल्वर में है। ठीक है। ये है 90 ग्राम में 27-47 साइज। 27-47 हाँ जी। ये बैग भी है 90 ग्राम में 27-47 साइज। 27-47 ये आ गया 35-45 साइज। 35-45 ये सिल्वर कलर में है। ये सिल्वर कलर। मज़ीद मालूमात के लिए भाई से आप रब्ता कर सकते हैं। कार्ड भाई का साथ लिंक होगा। और ये है 35-45, ये वाइट कलर में है। ये साइज़ क्या बताया आपने? 35-45। 35-45। ये साइज आ गया 40-50 में। 40-50 ठीक है। और ये साइज आ गया 40-60 में। 40-60 साइज आ गया। ये बड़ी अच्छी क्वालिटी है। इसके अलावा भी साइज़ मिल जाएंगे भाई? हाँ, इसके अलावा भी हमारे साइज है। एक ये है 45-68। 45/68। अच्छा, इसकी तादाद का बताइएगा, जितनी मर्जी तादाद ले सकते हैं। क्वांटिटी का कोई इशू नहीं है, जितनी मर्जी क्वांटिटी आप उठाएं। बेशक एक बैग भी हम ले सकते हैं। एक बैग से लेके 1 लाख तक। ठीक है। और ये आ गया 45-60 ये ब्राउन में। इसका जो साइज़ बताइएगा दोबारा। 45/68 45-68 45-68 ठीक है। और ये सबसे बेहतरीन क्वालिटी ये भी है। ठीक है भाई, इसमें ग्रामेज भी मुख्तलिफ मिल सकते हैं और साइज़ भी मिल सकती है। साइज़ भी मुख्तलिफ और ग्रामेज भी मुख्तलिफ मिल सकती है, जिसमें आप चाहें। ठीक है। ऑल पाकिस्तान आप डिलीवरी दे रहे हैं? दे रहे हैं इंशाल्लाह। ठीक है। इसके अलावा मालूमात दीजिएगा, ये जो आपके पास कपड़ा पड़ा हुआ है इसकी मालूमात दीजिएगा कि ये किस काम आ रहा है। एक तो ये फर्नीचर के अंदर लगता है। हाँ जी। और दूसरा ये पॉलिश का काम आता है। मलमल का कपड़ा भाई? जी। ठीक है। ये दूसरा ये पैकिंग में इस्तेमाल काफ़ी होता है। ठीक है, मुख्तलिफ पैकिंग में। हाँ जी, अपना यानी किसी भी किस्म में आप इसको पैकिंग कर सकते हैं। और ये ऊपर ये पर्सन का टाट है। हाँ जी। ये आपको ये पिलरों के लिए इस्तेमाल होता है, सेशन में काम होता है। ये भी मुख्तलिफ पैकिंग में हम कर सकते हैं। इसकी भी इनकी कैटेगरी है, मुख्तलिफ कैटेगरी। ये डोरी है, पैकिंग डोरी है। हाँ जी। ये इसमें भी यानी कि हर यानी कि क्वालिटी का आपको मिलता है, अच्छे से अच्छा। और थोड़ा लूज भी मिल सकता है, जिस तरह का आप चाहेंगे। हाँ, जैसे चाहेंगे क्वालिटी उसके हिसाब से मिल जाएगी। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward
I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.